मैं अंदर जाने दूंगा, लेकिन अपने फैमिली पर नजर रखना, समझे? जी बिल्कुल समझ गया। तुमने सुन लिया राफेल, जब तक हम यहाँ हैं बिल्कुल शांत रहना। अगर कुछ हुआ तो सारा इल्जाम मुझ पर आ जाएगा। बहुत हुआ। मैं तो बस चाहता हूँ कि तुम समझ जाओ। अगर तुमने किसी को परेशान किया ना तो तुम्हें 3 बातों का एक बार का भी मिलेगा। समझ गए? समझ गया। थोड़ा बहुत ऐसा होता है, कुछ ना ये क्या करना था। चलिए मुझे अपडेट करनी है। इस बार जितनी बातें काटना है, जाने की बात किसी के नहीं होगी। और जानने के लिए तो उसकी मां करना। मैं ये बताना भूल गया था। आना ना दे। हाँ, जब उन्होंने खेल लिया था तो मैं पहुंच गया था। अब कोई चिंता नहीं, आप सबका बहुत शुक्रिया। लेकिन अब तो तुम्हें बैठने का वक्त भी नहीं मिलने वाला है। एक फिर स्टेज में पहुंच गए। एक बच्चा है, एक शाम लेकिन तुम पहले तो अकेले मॉन्स्टर्स को पकड़ने कैसे? ये क्या करेगा?